हाँ, मैं डॉक्टर देवेंद्र, एक्यूपंक्चरिस्ट थेरेपिस्ट। तो मेरे सामने ये बैठी हुई है सुनीता। उम्र है 34 वर्ष और इनको काफ़ी समय से जो है सांस फूलने की समस्या थी और आरएमएल से इनका इलाज चल रहा था। एमआरआई वगैरह सब कुछ हो चुकी थी, उसके बावजूद भी रिजल्ट बिल्कुल भी नहीं आया। तो चलिए जानते हैं एक बार इनसे ही। हाँ जी, मेरे को बहुत दिक्कत थी। 5-6 महीने से मैं कंटिन्यू परेशान थी। मुझे चल नहीं पाती थी, सांस बहुत ज़्यादा फूलता था। मुझे बहुत रिलीफ मिला है इस एक्यूप्रेशर करवाने से। अच्छा सुनीता जी, मुझे ये बताएं कि डॉक्टर मतलब जब आरएमएल जाते थे तो वहाँ पे वो क्या कहते थे? मुझे उन्होंने पंप पकड़ा दिया था, सांस लेने वाला जो पंप होता है इनहेलर, वो दे दिया था। उसको लेने से महीने भर में मेरे को और दिक्कतें होने लगी थी। मतलब एलोपैथी का साइड इफेक्ट हो रहा था। तो एमआरआई वगैरह को जांच करी थी डॉक्टर ने? हाँ, मेरे को ट्रीटमेंट टेस्ट वेस्ट हुए थे, एक्सरे वगैरह सब नॉर्मल आए थे, कोई दिक्कत नहीं दिखाई दी थी उनको। तो फिर उनको वो जो खांसी जो बार बार जो हो रही थी, मतलब सूखी खांसी, ड्राई कफ, तो बार बार क्यों हो रही थी? वो नहीं पता। उस चीज़ को वो पकड़ नहीं पाए डॉक्टर? नहीं पकड़ पाए। मैंने आरएमएल में, एम्स में सब जगह पे दिखाया था, फिर नहीं रिलीफ आया तो मुझे यहाँ से रिलीफ आया। तो मैंने इनको ट्रीटमेंट करा था और साथ में जो है कुछ कभी कभी बलगम भी आती थी। तो क्या अब वो पूरी तरह से ठीक हो गई है? तो पहले से काफ़ी आराम है। काफ़ी आराम है। और जो सांस फूलती थी उसमें भी काफ़ी आराम है? काफ़ी कम हो गई है। काफ़ी कम हो गई है। तो हमारी थेरेपी क्या सबको कराना चाहिए या एलोपैथी में जाना चाहिए सबको? नहीं, एलोपैथिक से बचना चाहिए, दवाइयों से काफ़ी साइड इफेक्ट होते हैं उनके, बल्कि एक्यूप्रेशर से काफ़ी पेशेंट ठीक होते हैं, तो यही कराना चाहिए। तो ये टेस्ट मनी है पेशेंट की। चलिए, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।